नमस्कार। जेसीटी टाइपिंग क्लासेस के दोपहर के बैच का टेस्ट लिया जा रहा है। सूचना सहायक का हिंदी टेस्ट। ये उन बच्चों का टेस्ट लिया जा रहा है जिनको 20 से लेकर 30 दिन के बीच में टाइम हुआ है। इस बैच को स्टार्ट किए हुए हमें लगभग महीना हुआ है और एक महीने के अंदर 3 घंटे वाले बच्चे भी हैं, 4 घंटे वाले भी हैं और 1-2 घंटे वाला भी है। हिंदी का टेस्ट लिया जा रहा है उनका सूचना सहायक के पैटर्न पर। इसके बाद में हम एक इंग्लिश के टेस्ट से रिलेटेड वीडियो भी डालेंगे। पाँच मिनट शेष हैं, 15 मिनट का टाइपिंग टेस्ट लगाया हुआ है। एक जैसे हाथों की पोजीशन। इनको 15 से 20 दिन हुए हैं, 15-17 दिन हो गए लगभग टाइपिंग करते हुए। चलो थोड़ा सा स्पीड से चला हुआ तो अगर किसी को ये फील हो रहा है कि ये स्क्रीन ऐसे कैसे नज़र आ रही है, तो ये आइए पैटर्न के कारण वर्ड हमारे थोड़े वाइट कलर में नज़र आ रहे हैं। ये आइए पैटर्न पे लगाया हुआ है। दो मिनट का बचा है, उसके बाद हम रिजल्ट शो करेंगे सब बच्चों का कि क्या रिजल्ट रह रहा है। चलो चलो चलो।
अंतिम 1 मिनट शेष बचा है, उसके बाद में रिजल्ट शो करेंगे सब बच्चों का। एंटर करके दोबारा स्टार्ट कर दो ऊपर से, कंप्लीट होने पर एंटर करके दोबारा स्टार्ट कर दो ऊपर से। अगर किसी का कंप्लीट हो गया है तो दोबारा स्टार्ट कर दीजिए। हाँ, नहीं तो सबमिट कर दीजिए, चाहे कोई दिक्कत नहीं है, सबमिट कर दो चाहे। हाँ हाँ, सबमिट कर दो। चलो, 512 वर्ड राइट लिखे हैं, 15 मिनट की टाइमिंग है और कंप्लीट हो गया तो हमने क्या किया, इसको जल्दी सबमिट करवा लिया। इधर एक और सबमिटेशन हुआ है, इन्होंने 459 वर्ड 459 वर्ड सही लिखे हैं, 30 की स्पीड है, 78 एक्यूरेसी। इनका भी कंप्लीट हो गया तो इन्होंने जल्दी यहाँ 468 वर्ड राइट लिखे हैं एंड 31.2 की स्पीड है, 15 मिनट कंप्लीट किया है। इधर शिवम 22 पॉइंट समथिंग की स्पीड है और 332 वर्ड्स करेक्ट लिखे हैं। हाँ भाई सोनू, क्या रहा आपका? क्वालिफाई हैं, 352 वर्ड सही लिखे हैं, 15 मिनट का टेस्ट, और यहाँ पूरे क्वालिफाई हुए हैं, 309 वर्ड सही लिखे हैं। हाँ हेमंत जी, कटारिया जी, ऑफ क्यों कर दिया आपने? 345 वर्ड्स करेक्ट लिखे हैं, यहाँ भी एक्यूरेसी डाउन है आपकी, 25 की स्पीड और 383 वर्ड सही लिखे हैं, 15 मिनट की टाइपिंग आईए पैटर्न।